सो गाइस पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगता हूँ इसलिए क्योंकि मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया कुछ दिनों से, थोड़ा बिजी हो गया था इसलिए मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पाया, इसलिए सॉरी। सो गाइस आज की इस वीडियो में हम 80,000 के अंदर एक गेमिंग पीसी बिल्ड करेंगे जिसमें आप 1080p 60 FPS के साथ गेम खेल सकते हैं। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो गाइस इस पीसी बिल्ड में जो हमने प्रोसेसर सिलेक्ट किया है वो है AMD Ryzen 5 2600X। तो इस प्रोसेसर को सिलेक्ट करने का दो रीज़न है। पहले तो इस प्रोसेसर का जो प्राइस जो है वो 20,000 के आसपास इसका प्राइस था। अभी जो इसका जो प्राइस जो है वो है 14-15,000 का इसका प्राइस है और इसमें आपको मिलेगा 6 कोर और 12 थ्रेड। और इस प्रोसेसर को यूज़ करने का दूसरा जो रीज़न जो है, अभी जो करंट जो AMD का जो Ryzen 5 3400G जो प्रोसेसर है उसमें आपको मिलेगा 4 कोर और 8 थ्रेड्स और उसका जो प्राइस जो है वो 14,100 समथिंग उसका प्राइस है। और उसी प्राइस में हमें मिल रहा है 6 कोर और 12 थ्रेड जो है AMD Ryzen 5 2600X। तो हम इस पीसी बिल्ड में Ryzen 5 2600X प्रोसेसर को यूज करेंगे। बहुत ही बढ़िया प्रोसेसर है और इस प्रोसेसर में आपको मिलेगा 6 कोर और 12 थ्रेड। बेस क्लॉक है इसका 3.6 गीगाहर्ट्ज और मैक्सिमम बूस्ट क्लॉक है 4.2 गीगाहर्ट्ज और इसमें आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं। इस प्रोसेसर में आपको ओवरक्लॉक करने का सुविधा मिलेगा। सो इसलिए हम इस पीसी बिल्ड में हम Ryzen 5 2600X प्रोसेसर को यूज कर रहे हैं। जब AMD Ryzen 5 3600X प्रोसेसर का प्राइस जब डाउन होगा तब हम उसके साथ जाएंगे। Ryzen 5 2600X एक बढ़िया प्रोसेसर है अभी भी, तो इसके लिए इसके साथ हम जाएंगे। इसका प्राइस भी अभी कम है। और गाइस AMD Ryzen 5 2600 प्रोसेसर जो है उसमें आप ओवरक्लॉक कर सकते हैं। तो ओवरक्लॉक करने के लिए आपको एक मदरबोर्ड चाहिए जो ओवरक्लॉक सपोर्ट करता है। तो इसलिए हम यूज करेंगे गीगाबाइट की तरफ से आने वाला B450 Aorus Pro Wi-Fi मदरबोर्ड यूज करेंगे। और इस मदरबोर्ड में आपको मिलेगा 11 फेस का VRM और उसके साथ एल्यूमिनियम हीट सिंक और इसमें आपको कूट के चारों तरफ 8GB तो भरा ही है। और इसमें आपको मिलेगा 4 रैम स्लॉट, 3 PCI एक्सप्रेस स्लॉट, 6 SATA पोर्ट, 2 M.2 पोर्ट और इस मदरबोर्ड में आपको इनबिल्ट मिलेगा वाईफाई, डुअल बायोस और गीगाबाइट का जो 8GB कंट्रोलर जो होता है गीगाबाइट फ्यूजन, वो भी आपको इस मदरबोर्ड में देखने के लिए मिलेगा। और इस मदरबोर्ड का जो प्राइस जो है वो 12,000 से लेकर 13,000 के अंदर आपको ऑफलाइन ऑनलाइन मिल जाएगा और इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। और इस पीसी बिल्ड में हम Ryzen 5 2600X प्रोसेसर यूज कर रहे हैं, उसके साथ B450 गेमिंग मदरबोर्ड यूज कर रहे हैं। तो इस प्रोसेसर को हम ओवरक्लॉक करेंगे तो इसके लिए हमें एक हाई स्पीड मेमोरी चाहिए, मतलब रैम चाहिए। तो इसलिए हम 3000 मेगाहर्ट्ज का एक रैम यूज करेंगे जो है जिसकी तरफ से आने वाला रिपजॉस V 3000 मेगाहर्ट्ज का 8GB का 2 स्टिक यूज करेंगे। और इस रैम का जो प्राइस जो है वो है 6,000 रुपीज, मतलब पर रैम आपको 3,000 रुपीज का पड़ेगा। तो टोटल आपको 6,000 हुआ और 16GB का हम टोटल रैम यूज करेंगे क्योंकि हम ओवरक्लॉक करेंगे, वीडियो एडिटिंग करेंगे, गेमिंग करेंगे। सो इसलिए हम 16GB का रैम यूज कर रहे हैं और जिसके लिए एक बहुत ही बढ़िया ब्रांड है और मैं भी यूज करता हूँ G-Skill का रैम। और गाइस इस पीसी बिल्ड में हम ग्राफिक्स कार्ड यूज करेंगे गीगाबाइट की तरफ से आने वाला GTX 1660 Ti 6GB OC एडिशन। गाइस इस ग्राफिक्स कार्ड में आपको मिलता है 90mm का 2 कूलिंग फैन और इस कूलिंग फैन से आपका जो ग्राफिक्स कार्ड जो है एकदम धांसू कूलिंग रहेगा। और गाइस इस ग्राफिक्स कार्ड में अगर हम डिस्प्ले आउटपुट की बात करते हैं तो इसमें आपको 4 पोर्ट मिलता है जिसमें से एक है HDMI पोर्ट और 3 है डिस्प्ले पोर्ट। और गाइस इस ग्राफिक्स कार्ड में आपको मिलता है 1536 CUDA कोर्स, उसके साथ 6GB की DDR6 VRAM मेमोरी मिलता है। उसके साथ इस ग्राफिक्स कार्ड में आपको बैक प्लेट भी मिलता है। और गाइस इस ग्राफिक्स कार्ड की अगर हम बात करते हैं तो 23,000 से लेकर 25,000 के अंदर आपको ग्राफिक्स कार्ड मिलेगा। और अभी जो Amazon पे इस ग्राफिक्स कार्ड का जो करंट जो प्राइस है वो है 24,200 समथिंग और सभी का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और AMD कंप्यूटर का भी प्राइस मैं आपको बताऊंगा एकदम एंड पे वीडियो का। गाइस हम जो पीसी बिल्ड कर रहे हैं वो है कि गेमिंग पीसी बिल्ड, तो हमें एक SSD चाहिए। तो SSD में हम यूज कर रहे हैं WD की तरफ से आने वाला WD Green 240GB M.2 SSD जिसका प्राइस है 2600 रुपीज। अगर आप एक गेमिंग पीसी बिल्ड करते हैं जिसमें आपका बहुत ही हाई एंड हार्डवेयर है, तो हार्डवेयर अगर हाई एंड भी नहीं है, अगर आप एक पीसी में SSD यूज करते हैं तो आपको जो स्पीड जो मिलेगा ना तो एकदम धांसू स्पीड मिलेगा। तो इसके लिए हमें एक SSD यूज करना चाहिए जो हमने किया भी है। और उसके साथ ज़्यादा डेटा को स्टोर करने के लिए हम एक हार्ड डिस्क भी यूज करेंगे जो है सीगेट की तरफ से आने वाला सीगेट बेडाकूडा 1 TB 7200 RPM पे चलने वाला एक हार्ड डिस्क जिसका प्राइस है 2,900 रुपीज। गाइस 2,900 रुपीज जो आपको ऑफलाइन ऑनलाइन कहीं पर भी मिल जाएगा। सो हम एक हार्ड डिस्क भी यूज करेंगे
डेटा स्टोर करने के लिए हमारा SSD में ऑपरेटिंग सिस्टम चलेगा और हार्ड डिस्क में हम लोगों का डेटा स्टोर होके रहेगा। और कैसे इस पीसी बिल्ड में जो हम कैबिनेट यूज करेंगे वो है कि RGB कैबिनेट। गाइस कैबिनेट जो है एकदम धांसू कैबिनेट है, जो है एंटेक की तरफ से आने वाला एंटेक डार्क एवेंजर DA601 RGB कैबिनेट। गाइस इस कैबिनेट में आपको मिलता है फ्रंट साइड पे एकदम ब्लैक कलर का मैट फिनिश, उसके साथ फ्रंट साइड एकदम सेंटर पे आपको मिलता है मैश, जिसमें आपको मिलता है एक एंटेक का प्रिज्म 120 mm का ARGB फैन, उसके साथ 4 RGB स्ट्रिप। उसके साथ आपको कैबिनेट का टॉप साइड पे आपको मिलता है एक मैग्नेटिक डस्ट फिल्टर, उसमें आप लगा सकते हैं 3 120 mm का फैन। उसके साथ आपको मिलता है 2 USB 3.0 पोर्ट, पावर बटन, रीसेट बटन, उसके साथ ऑडियो और माइक्रोफोन पोर्ट, उसके साथ और एक RGB कंट्रोलर के लिए एक बटन मिलता है। गाइस इस कैबिनेट में आपको मिलता है एक प्री इंस्टॉल RGB कंट्रोलर, जिससे आप आपका कैबिनेट में जितना भी RGB लाइट फैन जो है उसको आप कंट्रोल कर सकते हैं। उसके साथ लेफ्ट साइड पे आपको मिलता है एक टेम्परेट ग्लास, उसके साथ SMPS शाउट। SMPS शाउट के साथ आपको मिलता है इस कैबिनेट में SMPS डस्ट फिल्टर। उसके साथ इस कैबिनेट में आप लगा सकते हैं टोटल 7 फैन। फ्रंट साइड पे 3 फैन, टॉप साइड पे आपको तीन फैन लगाने का जगह मिलता है, बैक साइड पे आपको एक फैन लगाने की जगह मिलता है। वैसे इस कैबिनेट में आपको मिलता है 2 प्री इंस्टॉल फैन, एक फ्रंट साइड पे एक बैक साइड पे। फ्रंट साइड पे आपको ARGB प्रिज्म फैन मिलता है, बैक साइड पे आपको 120 mm का नॉन RGB फैन मिलता है। गाइस इस कैबिनेट का जो प्राइस जो है वो है 6500 रुपीज़। और गाइस इसका जो प्राइस जो है वो डेली चेंज होता है। गाइस मैं आपको लिंक दे दूंगा, गाइस आप चेक कर सकते हैं। और गाइस ये जो कैबिनेट जो है एकदम यूनिक डिज़ाइन है। गाइस अगर आप इस कैबिनेट को लेते हैं तो आपका जो फ्रेंड जो है ना वो आपका पीसी को देखेगा और कहेगा भाई तेरा पीसी एकदम धांसू है। गाइस हम इस पीसी बिल्ड में प्रोसेसर यूज़ कर रहे हैं Ryzen 5 2600X, मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं B450 गेमिंग मदरबोर्ड, ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर रहे हैं 1660 Ti। और गाइस एक RGB कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं, तो इसमें पावर देने के लिए एक अच्छा सा पावर सप्लाई चाहिए। सो पावर सप्लाई के लिए हम यूज़ कर रहे हैं कोर्सर का VS650 पावर सप्लाई। गाइस अगर आप VS550 वाट का पावर सप्लाई भी यूज़ करते हो तो आपका काम बन जाएगा, लेकिन हम ओवरक्लॉक करेंगे। हम लोगों का पीसी में 8GB है, तो हम थोड़ा फ्यूचर प्लानिंग करके चल रहे हैं। तो हम इस पीसी बिल्ड में हम SMPS यूज़ करेंगे कोर्सर का VS650 PSU, जिसका प्राइस है 4100 रुपीज़। और इस SMPS में आपको मिलता है एक 120 mm का फैन। और SMPS जो है वो बहुत ही अच्छा SMPS है। मेरे इस PC में भी VS650 PSU है, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ VS650 PSU। सो इसका जो प्राइस जो है वो है 4100 रुपीज़। और गाइस इस PC बिल्ड में जितना भी हमने कंपोनेंट यूज़ किया है कि इसका कितना प्राइस है, अमेज़न में क्या प्राइस है, MD कंप्यूटर में क्या प्राइस है, उसको हम एक बार चेक कर लेते हैं। सो गाइस हम लोगों का पीसी बिल्ड में जितना भी कंपोनेंट है उसमें से प्रोसेसर का जो प्राइस जो है Ryzen 5 2600X, उसका जो प्राइस है अमेज़न पे वो है 15,000 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में उसका प्राइस है 14,500 रुपीज़। उसके साथ हम जो इस पीसी बिल्ड में जो मदरबोर्ड यूज़ कर रहे हैं B450 Aorus Pro वाईफाई मदरबोर्ड, उसका जो अमेज़न पे प्राइस है वो है 12,500 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में उसका प्राइस है 11,500 रुपीज़। उसके साथ हम जो इस पीसी बिल्ड में रैम यूज़ कर रहे हैं Ripjos V3000 MHz का 8GB का 2 स्टिक, उसका जो प्राइस है अमेज़न पे वो है 6,000 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में 6,000 रुपीज़ उसका प्राइस है। AMD कंप्यूटर और Amazon पे प्राइस सेम ही है रैम का। उसके साथ इस पीसी बिल्ड में हम जो ग्राफिक्स कार्ड यूज़ कर रहे हैं GTX 1660 Ti 6GB OC एडिशन, उसका जो Amazon पर प्राइस है वो है 24,200 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में उसका प्राइस है 23,500 रुपीज़। उसके साथ इस पीसी बिल्ड में हम जो SSD यूज़ कर रहे हैं WD की तरफ से आने वाला 240 M.2 SSD, उसका जो प्राइस है Amazon पे वो है 2600 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में उसका प्राइस है 2400 रुपीज़। उसके साथ एक्स्ट्रा डेटा स्टोर करने के लिए हम जो है हार्ड डिस्क यूज़ कर रहे हैं वो है Paracuda 1TB 7200 RPM पे चलने वाला हार्ड डिस्क, उसका जो प्राइस है Amazon पे वो है 2900 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में भी उसका प्राइस है 2900 रुपीज़। उसके साथ इस पीसी बिल्ड में हम जो कैबिनेट यूज़ कर रहे हैं डार्क एवेंजर DA601 RGB कैबिनेट, उसका जो प्राइस है Amazon पे वो है 6,500 रुपीज़। AMD कंप्यूटर में उसका जो प्राइस है वो है 6,100 रुपीज़। और उसके साथ इस पीसी बिल्ड में जो हम जो SMPS यूज़ कर रहे हैं, मतलब PSU यूज़ कर रहे हैं कोर्सर का VS650 PSU, उसका जो Amazon पे प्राइस है वो है 4,100 रुपीज़। और AMD कंप्यूटर में उसका प्राइस है 4,100 रुपीज़। सो प्राइस जो है वो सेम ही है PSU का Amazon पे और AMD कंप्यूटर में। सो गाइस यहाँ पर कुल मिला के हम लोगों का पीसी बिल्ड का जो कॉस्ट हो रहा है वो है 73,800 रुपीज़ अगर हम Amazon का प्राइस लेके चलते हैं। तो अगर हम AMD कंप्यूटर का प्राइस लेके चलते हैं तो यहाँ पर हम लोगों का पीसी बिल्ड का जो टोटल कॉस्ट हो रहा है वो है 71,000 रुपीज़। सो गाइस हम लोगों का इस पीसी बिल्ड में जो टोटल जो बजट जो था वो है 80,000 रुपीज़। अगर हम Amazon की प्राइस लेके चलते हैं तो 73,800 रुपीज़ हो रहा है। और अगर AMD कंप्यूटर का प्राइस लेके चलते हैं तो 71,000 हो रहा है। और हम लोगों का बजट जो है वो 80,000 रुपीज़ है।
तो इस पीसी बिल्ड में अभी तक मैंने कोई लिक्विड कूलर को ऐड नहीं किया है। तो ऐड नहीं करने का जो रीज़न जो है, आप लोगों में से बहुत लोग ओवरक्लॉक नहीं करते अपना CPU को। तो अगर आप ओवरक्लॉक नहीं करते तो आपका जो CPU के साथ जो स्टॉक कूलर जो आता है ऑन द बॉक्स, उससे आपका काम निकल जाता है। अगर आप ओवरक्लॉक करते हैं, अगर आपको ओवरक्लॉक करने की ज़रूरत पड़ता है तो आपको एक लिक्विड कूलर चाहिए। तो हम लोगों का 80,000 टोटल बजट था, तो उसमें से हम लोगों का टोटल AMD कंप्यूटर की बजट लेके मैं चलता हूँ, तो 71,000 हम लोगों का टोटल कॉस्ट हुआ है। अभी भी 9,000 रुपीज़ हम लोगों का बच गया है। मैं AMD कंप्यूटर का प्राइस लेके बात कर रहा हूँ। तो हम 9,000 हम लोगों का बच गया है अभी भी। तो उससे हम एक अच्छा सा एक लिक्विड कूलर ले सकते हैं, जो है कूलर मास्टर लिक्विड ML240L RGB। और गाइस, ये जो लिक्विड कूलर जो है वो एकदम बहुत ही बढ़िया लिक्विड कूलर है। अगर आप ओवरक्लॉक करते हैं तो आपके लिए बहुत ही बढ़िया होगा। तो मैं इसको एकदम एंड पे इसलिए ऐड किया, आप लोगों में से जो लोग ओवरक्लॉक नहीं करना चाहते तो आप इस पैसे को एक अच्छा सा मॉनिटर के लिए इन्वेस्ट कर सकते थे। तो इसलिए मैं एकदम इसको एंड पे ऐड किया। तो इस लिक्विड कूलर में आपको मिल जाता है एक 240 ml का रेडिएटर, उसके साथ 2 RGB फैन कूलर मास्टर का, और गाइस उसके साथ इस लिक्विड कूलर का पंप जो है उसमें आपको RGB मिल जाता है। और गाइस उसके साथ इस लिक्विड कूलर में आपको मिल जाता है ऑन द बॉक्स एक RGB कंट्रोलर। अगर आपका मदरबोर्ड में RGB कंट्रोलर नहीं है, RGB नहीं सपोर्ट करता है, तो आप इस कंट्रोलर से आप RGB कंट्रोल कर सकते हैं। सो गाइस, इस लिक्विड कूलर का जो अमेजोन पर प्राइस है वो है 8,200 रुपीज, और AMD कंप्यूटर में इसका जो प्राइस है वो है 7,800 रुपीज। सो गाइस, इस लिक्विड कूलर को ऐड करने के बाद हम लोग का PC बिल्ड का जो टोटल कॉस्ट जो है वो अमेजोन पे हो गया है 82,000 रुपीज। और गाइस, AMD कंप्यूटर में इस PC का जो टोटल कॉस्ट जो है वो हो गया है 78,800 रुपीज। सो गाइस, हम लोग का PC बिल्ड जो है वो कंप्लीट हो गया है। इस PC से आप गेमिंग, एडिटिंग, स्ट्रीमिंग कर सकते हैं। इस PC से आप 1080p 1440p में गेम खेल सकते हैं। इसमें आपको RGB में कोई भी कॉम्प्रोमाइज देखने के लिए नहीं मिलता है। सो गाइस, आई होप आपको PC बिल्ड अच्छा लगा है। अगर आपको PC बिल्ड अच्छा लगा है तो गाइस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। PC बिल्ड आपको कैसा लगा है आप कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। अगर आपको इस तरीके का और भी वीडियो चाहिए, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। उसके साथ बेल आइकन को प्रेस करके ऑल कर लीजिएगा। और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर एंड टाटा।